म चाहिँ आज यहाँ टक्क बाल कटाउन गएको छु होइन। यहाँ पछाडि हाम्रो टक्क काका हुनुहुन्छ होइन। मेरो बाल कस्तो काटिदिनुहुन्छ तपाईँहरूले हेर्नु होला लाग्छ म होइन। बाल अब इतना बढ़िया तरीका से काट देना फिर जिंदगी में याद करेंगे सभी लोग। नेपाल से भी, नेपाली हूँ मैं, ठीक है। नेपाल के? हाँ नेपाल के हूँ। अभी देखो पहले मेरा बाल कैसा है, अब बाद में काटेंगे तो उसके बाद कैसा होता है। ये क्या है, ये आप क्या लगा रहे हो? क्रीम। क्रीम सॉफ्ट हो जाएंगे बाल, छोटा है बाल में। मैंने आज तो नहीं, कल इसको धोया था बाल पे। अभी क्या घूमते हो ना, हाँ वो बाली लगती है ना, उसमें पाउडर लग जाता है बाहर का। पाउडर लग जाता है, मालूम नहीं पड़ता पाउडर का। हाँ अभी सॉफ्ट हो जाएगा ना। ये देखो बस ठीक है। अभी देखो अच्छे से देख लो। नहीं ठीक है, ठीक है ना। तो अभी नहाए नहीं और टोपी पहने हुए हो ना, जब वो बाल चुप लगते, देखो हमारा भी देखो कैसे लग रहा है। उसके कारण, टोपी के कारण, ठंडा के कारण है ना। ठीक है। ठीक है। हाँ बिल्कुल। इसको अपन खड़ा करेगा, खड़ा करेगा खड़ा करेगा आप ऐसे, हो जाएगा ना वैसा खड़ा आराम से पीछे। मेरा एक आदमी है, कल तू आएगा पापा? हेलो दोस्त, आज मैं हूँ इधर मोला शहर में और यहाँ मेरा ये दोस्त है। दोस्त ने मेरा बाल काट दिया, ऐसे ही काट दिया। देखो मैंने ऐसे ही जो कटिंग बोला था वैसे कटिंग कर दिया, लेकिन पैसा नहीं लिया एक भी। हाँ ये दोस्त है, कुछ बोलना है? हेलो दोस्त, फिर खुश हो तो पैसा ही पैसा है, हमें पैसा से क्या करना, दोस्ती अमर रहे अपनी दोस्ती। और बोल देना वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, कमेंट भी करो। कमेंट करो। चलो ठीक है गाइस, है ना। I was in the moon, walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna